are safe at home. Yes, children, without wasting our time, let's learn. We'll move for our next chapter, that is, yes, it's an interesting chapter. Yes, that is celebrations and festivals. Yes, children. Yes, already you have studied in class 1 what actually is celebration. Yes, आपको आपने क्लास वन में ऑलरेडी आपने सीखा था, आपने पढ़ा था कि सेलिब्रेशन क्या होते हैं. यस, व्हाट इज सेलिब्रेशन चिल्ड्रन? यस, सेलिब्रेशन इज अ टाइम वेयर वी हैव फन विद अवर फ्रेंड्स एंड फैमिली. यस, सेलिब्रेशन क्या होते हैं चिल्ड्रन? हम अपनी फैमिली के साथ और अपने फ्रेंड्स के साथ एंजॉयमेंट करते हैं. एंड व्हाट आर फेस्टिवल्स? Yes, festivals are nothing but the time of celebration. Yes, that you celebrate with your family and friends. Okay, children, before starting the chapter, see, there is a warm-up activity that you have to do. Color the picture, look like a celebration. यहाँ जो भी celebration दिख रहा है आपको, उस celebration वो दो, यहाँ पर टू पिक्चर्स दिए गए चिल्ड्रन, ए एंड बी. इसमें से आपको जो भी सेलिब्रेशन वाली पिक्चर दिख रही है चिल्ड्रन, आप उसको क्या करेंगे? कलर करेंगे. ओके चिल्ड्रन, सो नाउ हियर द चैप्टर, लेट्स बिगिन द चैप्टर. फेस्टिवल्स, फेस्टिवल्स आर टाइम ऑफ सेलिब्रेशन. यस, देयर आर मेनी फेस्टिवल्स वी सेलिब्रेट विद अवर फैमिली एंड फ्रेंड्स. Yes, am I right, children? There are many festivals. Can you name some festivals? Yes, Diwali, Christmas, yes, Eid, Guru Parv, yes. What do all these festivals call? These festivals are named as religious festival. इस festivals को क्या बोला जाता है? Religious festival, because ये festivals बस एक communities, different communities celebrate करती है. Yes, I know we are Indians, इसीलिए हम हर festival अच्छे से enjoy करते हैं, मनाते हैं. So different festivals are celebrated by different people and different people of different communities. These festivals are called religious festival. So what is that first religious festival we are going to learn today? We are going to learn about Christmas. Yes, now we celebrate Christmas on 25th December of every year. Yes, आपको पता है ना हम कब celebrate करते हैं Christmas? 25th December. It is the birthday of Jesus Christ. हम क्यों celebrate करते हैं Christmas? Because it is the birthday of Jesus. We decorate the Christmas tree. Yes, and you know children, we can celebrate each and every festival in our school also. Yes. So on this day, on Christmas, Christmas tree was decorated, wear new clothes and visit the church on this day. Yes, let me tell you children, this festival was celebrated by Christians. Now next, what is the next festival? That is Diwali. Yes, do you all know that Diwali is known as the festival of lights? Diwali ko festival of lights bola gaya hai. Why? Because उस दिन हम अपने घर लाइट से क्या करते हैं? डेकोरेट करते हैं. वी लाइट द लैम्प्स, वी पुट द कैंडल्स, वी लाइट द डेकोरेटिव लाइट्स. यस, एंड वी वेयर न्यू क्लोथ्स, वी लाइट दियास इन द इवनिंग. एम आई राइट चिल्ड्रन? एंड दिवाली इज सेलिब्रेटेड बाय हिंदूज. यस, नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट फेस्टिवल, दैट इज ईद. Children, Eid is celebrated after a month of fasting. When do we celebrate Eid? Eid हम कब मनाते हैं? हम 1 month का जब fast रख लेते हैं, रमजान का, रमदान का, उसके बाद हम क्या करते हैं children? We celebrate the festival of Eid. Yes, children. Now we wear new clothes and we go to the mosque to pray. और इस दिन क्या करते हैं चिल्ड्रन? ईद वाले दिन हम न्यू ड्रेस पहनते हैं और हम मस्जिद जाते हैं, नमाज पढ़ते हैं. एंड वी ईट सेवैया एंड खीर ऑन दिस डे. और ईद वाले दिन हम
क्या खाते हैं? सेवैया, यस, वन ऑफ माय फेवरेट एंड योर्स टू आई थिंक. एंड वी ईट खीर, खीर भी बनती है. एंड चिल्ड्रन, द फास्टिंग मंथ इज कॉल्ड रमदान और रमजान, बट द करेक्ट इज रमदान, दैट इज कॉल्ड दी रमदान. रमदान के वन मंथ के बाद हम क्या करते हैं, अपना फास्ट जब कंप्लीट करते हैं तो ईद सेलिब्रेट करते हैं. नेक्स्ट इज गुरुपर्व. चिल्ड्रन, गुरुपर्व इज अ फेस्टिवल स्पेशल डे टू रिमेम्बर ऑनर दी सिख गुरुज. गुरुपर्व क्यों बनाते हैं हम? उस दिन हम जो ऑनर है सिख गुरुज उनको ऑनर करते हैं, इसीलिए हम गुरु पर्व मनाते हैं. अ गुरु इज अ टीचर. आपको पता है ना गुरु क्या कहते, गुरु किसके कहते हैं? टीचर को कहते हैं. ऑन दिस डे पीपल मार्च इन प्रोसेशंस इन टाउन्स एंड सिटीज. प्रोसेशंस यानी आपने कभी जुलूस सुना है, जलसा देखा है? यस, जो रोड्स पर मार्च करके टाउन्स एंड सिटीज में जाते हैं. आफ्टर द प्रोसेशन पीपल सर्व डिलीशियस फूड एंड लंगर. यस, जब प्रोसेशंस हो जाते हैं तो एक लंगर सर्व करते हैं. लंगर क्या होता है चिल्ड्रन? लंगर एक बड़ा सा किचन होता है गुरुद्वारे में, वहां पर फूड क्या करते हैं, सर्व करते हैं कॉमन के लिए. डू यू नो चिल्ड्रेन दैट वी बर्स्ट फायर क्रैकर्स ऑन सम फेस्टिवल्स? हमें ये अवॉइड करना चाहिए क्योंकि इससे क्या होता है, हमारा पॉल्यूशन हो जाता है, एयर पूरी डर्टी हो जाती है, और जो लाउड साउंड्स वाले जो पटाखे होते हैं ना वो हमारे ईयर्स को डैमेज कर देते हैं. सो इन नेक्स्ट क्लास चिल्ड्रेन वी आर गोइंग, दीज आर दी रिलीजियस फेस्टिवल्स. द रिलीजियस फेस्टिवल्स आर वॉट वी हैव लर्न टूडे, क्रिसमस, दीपावली, दिवाली, क्रिसमस, गुरुपर्व, ईद. नाउ चिल्ड्रेन इन नेक्स्ट क्लास वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट द नेशनल फेस्टिवल्स. व्हाट आर द नेशनल फेस्टिवल्स? यस, वी सेलिब्रेट, दिस वॉज सेलिब्रेट बाय द पीपल ऑल ओवर अवर इंडिया. नाउ द नेशनल फेस्टिवल्स ऑफ इंडिया आर इंडिपेंडेंस डे, रिपब्लिक डे एंड गांधी जयंती. यस चिल्ड्रेन, नाउ in detail we are going to learn in our next class about the national festivals. Muhib ma'am ab aapko national festivals ke bare mein next class mein detail mein batayenge. Now we have completed about the religious festival. Children, I hope you all have enjoyed. Yes, so I hope aapko ye bahut chapter acche se samajhne aaya hai. Yes, so see you all in next class. Till then, bye bye, take care, see you soon. Yes, bye everyone. Bye, see you, take care. Call Manju ma'am. Stop recording, need to stop recording. Call her soon.